आप जानते हैं, एक ऐसी चिड़िया है जो हवा में ही 390 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हमला करती है। इतनी तेज कि शिकार की गर्दन एक ही झटके में अलग कर देती है। और यही वजह है कि बी-2 बॉम्बर, स्पोर्ट्स कार्स और फाइटर जेट्स के डिजाइन इसी से इंस्पायर लिए गए हैं, क्योंकि इसका शरीर ऐसा बना है कि हवा भी इसे रोक नहीं पाती। इसे कहते हैं आसमान का सबसे खतरनाक शिकारी, पेरेग्रिन फाल्कन। जहां इसका निशाना लगा, वहां सीधा हेडशॉट।